أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وصحبه وبارك وسلم تمام تعریفیں اللہ جل جلالہ کے لیے اور ہر قسم کے درود و سلام نبی مکرم نور مجسم شفیع معظم احمد مجتبیٰ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے لیے حمد و صلات کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97، اللہ کریم نے فرمایا ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، لوگوں پر اس گھر کا حج ضروری ہے اور اللہ کی رضا کے لیے حج کرے۔ کون حج کرے؟ من استطاع الیہ سبیلا، جو اس رستے کی طاقت رکھتا ہو وہ حج کرے۔ من کفرا، اور جس نے اس بات کو نہ مانا، جس نے اس فرضیت کا انکار کیا، جس نے کفر کیا، تو وہ یاد رکھے کہ اللہ تو پہلے ہی دو جہانوں سے بے نیاز ہے، اللہ کو پھر اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ اسلامی عبادات میں، اسلام کی بنیادوں میں پانچ باتیں ہیں، پہلے کلمہ اسلام ہے، پھر نماز، روزہ، حج اور زکاة۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج اور زکاة ہر ایک پر فرض نہیں فرمائی، بلکہ صاحب استطاعت پر فرض فرمائی۔ اب ہمارا چونکہ معاملہ بڑا منفرد ہوتا چلا جا رہا ہے، کچھ لوگ تو دلچسپی کا اظہار نہیں کرتے، اس لیے کہ لینے کی طرف توجہ زیادہ ہے اور دینے کی طرف توجہ تھوڑی ہے۔ جس آدمی کے پاس 7 لاکھ روپیہ بینک بیلنس ہے، اس پر آج فرض ہے۔ کوئی کسی جگہ بھی یہ گنجائش نہیں کہ وہ کہے بچے کی شادی کرنی ہے، فلاں جس کے پاس مکان اپنا ہے، ضرورت کی چیزیں ہیں اور 7 لاکھ روپیہ اس کے پاس بینک بیلنس ہے، اس پر آج فرض ہے۔ اس لیے کہ قرآن نے کہا من استطاع الیہ سبیلا، جو اس رستے کی طاقت رکھتا ہو۔ مطلب یہ کہ دو چیزیں مفسرین نے بیان فرمائی، فرمایا آنے جانے کا خرچہ بھی ہو اور پیچھے اتنے دن رہنا ہے، اتنے پیسے دے کے جانے کی توفیق بھی، آنے جانے کے پیسے بھی ہوں اور جتنے دن وہاں رہنا ہے اتنے پیسے گھر میں بھی۔ تو بہت سارے لوگ نہیں جن پر آج فرض ہے، آندھے منڈے کا ویاہ کر لاں، یہ کتنے لکھے ہیں، میں بچیاں ویاہ کے فارغ ہو لاں۔ اس لیے کہ جو جہیز آپ نے اپنی مرضی سے فرض کر لیا، وہ شریعت نے فرض کیا ہی نہیں۔ جو شریعت کا فرض تھا وہ تو لیٹ ہو گیا، اور جو ہم نے خود فرض کیا ہے، جہیز کس نے فرض کیا ہے؟ 500 بندے دی برات کی نے فرض کیتی ہے؟ بھائی 500 آدمی کی برات کس نے فرض کی، اور 2 لاکھ کی منگنی کس نے فرض کی؟ وہ خود کی ہے نا، وہ دی قضا کوئی نہیں، اور آج کہتے پھر کر لیں گے۔ اب یہاں جو حالات ہم نے برپا کر دی ہیں، اس مسئلے میں بھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، اگر کوئی ایسا آدمی جو مالدار ہوتا تھا اور بغیر حج کیے مر جاتا تھا، آپ اس کا جنازہ نہیں پڑھایا کرتے اور نہ شرکت فرماتے تھے۔ آپ فرماتے تھے صاحب استطاعت ہونے کے بعد اس نے بغیر، باوجود اس نے حج نہیں کیا، اس کا جنازہ کیسے ہو گیا؟ کیوں؟ اس کی دلیل ترمذی شریف کی حدیث، ترمذی میں میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پر حج فرض تھا پھر بھی گیا نہیں، یا یہودی ہو کے مرے گا یا عیسائی ہو کے مرے گا، مسلمان نہیں مرے گا۔ یہ ترمذی کی حدیث اور صحاح ستہ کی روایت۔ فرمائے وَمَن كَفَرَ، تو انکار کرتا ہے، تو جاتا نہیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، تو یاد رکھ اللہ تو پہلے ہی دو جہانوں سے بے نیاز ہے۔ یہاں پیسے بینک میں پڑے ہیں، اگلے سال سے اسے، اگلے سال سے اسے، اگلے بچے کی شادی، فلاں کچھ اور بھی ہیں، آنے نیک ہو مانگے تو پھر جانا ہے جی، ایک قسم چوک لو، ہاں روٹی ادھر کھانی جدھر نیک ہونا ہے،
मैंने पहले भी कई दफ़ा ये बात अर्ज किया, कोई और वाली कसम उठा लें, कहें मैंने उस दिन दुकान उस दिन खोल लिया जिस दिन पूरा नेक हो गया, हज पे ही कसम उठानी थी, दाढ़ी पे ही कसम उठानी थी, मस्जिद की हाजिरी के लिए कसम उठानी, कहते चंगी तरह नेक होवांगा फिर हज कर मैं, किसी का दावा है कि मैं हज कर आया तो मासूम हो गया हूँ अब गुनाह नहीं होगा, तो इंसान है ये भूल जाता है, अल्लाह ने मौके रखे हैं माफ़ करने के। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हज फर्ज होने के बावजूद जाते, और कुछ ऐसे हैं जो नाजायज़ कमाई से जाते। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो नाजायज़ पैसे लेके जाता है, हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वहाँ जाके कहता लब्बैक, तो अल्लाह फरमाते ला लब्बैक, गैर हाजिर है, जा पहले हिसाब तो लगा कौन से पैसों का हज किया, ये तो देख खून तो नहीं निचोड़ के आ गया, माल हराम का जो हज है वो काबिल कबूल है, याद रखे। तो दोनों तरफ मामला गड़बड़ है, आज के मामलात के अंदर बड़ी पेचीदगी है। मैं बहुत सारे ऐसे सेठों रईसों को जानता हूँ, और मैं अपनी अपनी मिन्नत के अंदाज में अर्ज भी करता रहता हूँ कि खुदा रा बस करो जाओ, वो जो पैसे संभाल के रखे हुए ना, तुम मर गए ना तो दो चार एप्लीकेशन लिख के तुम्हारे बच्चे नाम करा लेंगे अपने, और बच्चे पहला काम पता क्या करते हैं, कुल वाले दिन, वो कुल वाले दिन डेथ सर्टिफिकेट तैयार कराते हैं, पहले वो जमा कराते हैं जाके, इसलिए कि जैसे ही वो जमा होगा फौरी जो है वो इंतकाल दर्ज हो जाएगा विरासत का। तो किस चक्कर में हम पढ़ जिन्ना ली तू पाप कमाउना कितने नहीं तेरे घर दे, मैं बच्चे की शादी कर ला तो वड्डा कर ला तो मकान बन, ये किसने कहा है? हज करें अगर फर्ज हो गया तो फौरन करें, फौरन आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते अगले साल का भी इंतजार ना कर, फौरन कर, जल्दी जा, इसलिए कि फर्ज से सुबुक दोष हो जा, ऐसा ना हो कि तू इसकी वजह से पकड़ा जाए। तो हज एक नेमत है, एक जद्दोजहद है, एक कोशिश है, इस जिस शख्स पर फर्ज हो उसके लिए जरूरी है कि वो जाए, हाँ नफल के लिए भी जाए तो अल्लाह की उस पर रहमत है, उस पर करम है, नफल हज भी करे तो मना नहीं। सहाबा में ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने 60-60 हज फरमाए, इमाम हसन और हुसैन ने 25-25 हज फरमाए, को मना नहीं। मेरे जैसे कई ऐसे लोग हैं जिन पे अल्लाह फजल फरमाते हैं, उनके पास ताकत भी नहीं होती, हिम्मत भी नहीं होती, और शायद कभी सोचा भी नहीं होता, अल्लाह कई हाजियाँ नसीब फरमा देता है, सोचा भी नहीं होता, ये अलग मामला है। लेकिन जिस पर फर्ज हो जाए फिर उसको देर नहीं करनी चाहिए। तो मेरे दोस्त फरमाया मनिस्तता इलैहि सबीला, अब ये लोग कहते हैं जी अमीरों का हज गरीब किधर गए, तो गरीबों के भी मैं हज अर्ज करने लगा हूं, अगर गरीब करना चाहें तो, अगर करना चाहें तो हदीस सुनिए, पहली हदीस मिशकात से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो सुबह फजर की नमाज पढ़ने आया और मस्जिद में बैठा रहा, कहाँ मसीतों नमाज पढ़ के चाली दुकान पर बैठा, नाले पढ़ी अखबार ते नाले मारिए गप्पां ते उहदा टाइम सौखा लंघ गया, लेकिन जो मस्जिद नमाज पढ़ने आया फिर मस्जिद में बैठा, फिर जिक्र किया, इबादत की, कुरान शरीफ पढ़ा, फरमाया जब सूरज तुलू हो गया, चमकने लगी उसकी किरणें, फरमाया दो रकत नमाज अदा करे अलहाज लिल फुकराए वल मसाकीन, फरमाया ये अल्लाह ने गरीबों मिस्कीनों का हज बना दिया है। ये क्या है, कितनी रकाते, टाइम कितना लगा, एक घंटा या डेढ़ घंटा, वो भी मुश्किल से, अगर जमात देर से हो तो इतना टाइम भी नहीं लगता, पौने घंटे के बाद ही सूरज निकल आता है, तो क्या हो गया, सवाब कितना मिला। लेकिन हाजी कहेगा कोई नहीं, फूल कोई नहीं डालेगा, एयरपोर्ट पे लेने कोई चट भी को नहीं करना पैंदा जान तो पहला, तेरे रुपया भी 5 लाख कोई नहीं लगता, ते हज भी सवाब हज का हो गया। रब करीम ने किसका हज है बोले ना, गरीबों ने बोलना चाहिए कि चुप रहना चाहिए, किन्हां दा हज है पता तुसी बोल दे क्यों नहीं, कि सवेरे हज करना पैना है, फजर आ जानी है, थोड़ी घंटे रह गए। तो ये हज सुबह फजर की नमाज पढ़े, जिक्र फिक्र इबादत में लग जाएं, कुरान शरीफ में लग जाएं, और एक और हदीस, ये तो मिशकात की है ना, अब निसाई की सुन लें, मेरे नबी ने फरमाया दो रखते इशराक पढ़, दो रखते चाश्त पढ़, अल्लाह दो हज और दो उम्रे का सवाब अता फरमाए, दो हज और दो उम्रे का सवाब, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये गरीबों का हज है, ये गिला किसी को करने की इजाजत नहीं। मेरे साथी सुन रहे हैं, याद रखे शिकवा ना कर, रब करीम ने तेरे लिए बड़े हज के मौके रखे हैं, बड़ा हज रखा है, मेरा मालिक बड़ा करीम है,
मेरा रब बड़ा मेहरबान है। दूसरी हदीस सुने, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक नौजवान जो दीन का तालिब इल्म था, हुजूर की खिदमत में आया। बहकी की रवायत, अर्ज करते हुजूर मेरे लिए क्या हुक्म है? फरमाया दीन का इल्म हासिल कर। कहने लगा हुजूर मुझे क्या मिलेगा? तो मेरे नबी ने फरमाया सदके से भी ज्यादा, जिहाद से भी ज्यादा और हज से भी ज्यादा अल्लाह तुझे सवाब अता फरमाएगा। दीन का इल्म हासिल करने का सवाब कितना? सदके से भी ज्यादा और हज से भी, हज से भी किस बात का सवाब मिलेगा? दीन का। ये सिर्फ तालिब इल्म की बात नहीं, जरा जुमे वाले दिन टाइम ना आ जाए उसकी भी गल है कि वो भी दीन की बात सुनने आया है। वो जो फटाफट आया ना एंड पे, उसको कहो नहीं अजय तो दो बजे ने, अजय तो पूरा आधा घंटा जुमे ठहर के चल ले, उसके लिए नहीं। जो आया बात सुनने के इरादे से, इल्म हासिल करने के इरादे से, फरमाया उसे अल्लाह हज से करेंगे, ये वाला हज के नहीं करेंगे। कितना टाइम लगता है? एक घंटा पहले या डेढ़ घंटा पहले? सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला ने हज रखा है। आगे चलिए, तीसरी हदीस सुनिए, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने रमजान के आखिरी 10 दिनों का एतिकाफ किया, पैसे लगते ने, टाइम लगता है, सिर्फ कितने दिन करना, क्या है पखा ला के मसीते बह के अल्लाह अल्लाह करनी, ठीक है? तो घरदियां तो रोह वखरा पाना बाला ने, ताड़ी मर्जी दी हांडी ना ही तो शामी घर आ जाना जी, वखरा वो कपड़े नहीं लैके आए तो नहीं पता मैं। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स ने रमजान के आखिरी 10 दिन मस्जिद में बैठ के इतिकाफ किया, अल्लाह 2 हज और 2 उमरे का सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह, वहां 40 दिन लगते हैं, 25 दिन लगते हैं, 10 दिन तो कम अज कम लगते हैं हज पे, और यहाँ 10 दिन घर में, अपने घर में मस्जिद में बैठ के कितना सवाब मिलेगा? 2 हज और 2 उमरे का सवाब। करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? लो जी अगली हदीस अर्ज करने लगा हो तो इंशाल्लाह सारे अमल करोगे, तुम करोगे ना इंशाल्लाह ताला, इरादा तो करो, तौफीक तो अल्लाह ही देनी है, अमल करेंगे इंशाल्लाह ताला। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निसाई में, तबरानी में, अबू दाऊद शरीफ से आसिता की हदीस, मेरे बाबू फरमाते हैं दो बिछड़े हुओं को मिला दे, दो रूठे हुओं की सुलह करा दे, अल्लाह 2 हज और 2 उमरे का सवाब अता फरमाएगा। सुलह कराना सौखा है कि लड़ाई कराना जी? चुगली करनी सौखी के तारीफ करनी जी? तो मेरे दोस्त सुलह करा, एक दूसरे के करीब कर, तू दो बिछड़े हुओं को मिला दे, दो रूठे हुओं को आपस में मिला दे। मेरे हबीब फरमाते अल्लाह तुझे 2 हज और 2। सुभान अल्लाह, कितना हज? मेरे नबी पाक ने फरमाया दो लोगों को करीब करने के लिए गलत बात भी करनी पड़ती है तो कर दे। तेरे पास बड़ा भाई छोटा भाई नाराज हो गए हैं ना, बड़ा आया तेरे पास और उसने आके कहा छोटे ने बड़ा जुल्म किया, बड़ा बदबख्त है, नाफरमान है, बदतमीज है, तू अब जब बड़े के पास जाए तो ये लफ्ज नहीं कहने, तूने वहां जाके कहना है तेरा छोटा भाई कह रहा था मेरा बड़ा भाई मेरे बाप की जगह है, मेरा तो दिल ही नहीं लगता उसके बगैर, क्या बात है, मेरा भाई मैं तो जिस दिन से नाराज हूं मैं तो उस दिन से सोया नहीं, ये लफ्ज तूने कहने, जो उसने कहे हैं वो लफ्ज कहने, तेजी की आने भला असि आने यार है शुरू तो जालम है पर तेरा भरा होता मैं उसे की आखा, अपने साथ सेट करना ना दोनों को, दोनों मेरे साथ सेट हो जाए, आपस में बिछड़ जाए। फिर बड़े भाई के साथ मुलाकात हुई, उसने कहा छोटा बदतमीज है, आपने छोटे को ये नहीं कहना कि बड़ा बदतमीज कह रहा था, उसको कहना जाके वो तो कह रहा था छोटा भाई मुझे बेटे से ज्यादा प्यारा है, वो तो मेरी जान है, मेरा तो गुजारा ही नहीं। दो भाइयों को करीब करना है, दूर करना? मेरे नबी पाक ने फरमाया तू करीब कर, सुलह करा, कितना सवाब मिलेगा? पर बुल्ले शाह आसमानी उड़दियाँ पढ़ना है, जेड़ा घर बैठा उन्हें पढ़िया करना है, अज के नहीं करना, भाई ये तो वेखो ना अल्लाह मैनू भी पैसे दे तो मैं भी करा, भाई उठ जा दो बंद की सुलह करा तो तू भी कर लै, जा मस्जिद की शराख चाश्त पढ़ तो तू भी कर लै। लो मैं तुम्हें सब तो सौखा अज दसन लगा, जेड़ा डीगरे लिए कर लिया अज पावे ठीक हो गया, अर्ज करूँ जिन्हें आँदे इन्हें दसा बाकी कन्न बंद कर लैन पावे जी, अर्ज करूँ। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू नियत करके इरादा करके वुजू कर, अजान हो जाए फर्ज नमाज का वुजू कर, फरमाया समझ ले मैंने इहराम बांध लिया है, वुजू कर और समझ ले मैंने इहराम
बांध लिया है, फरमाया जा अल्लाह के घर चला जा, वहां जाके नफल पढ़, उमरा हो गया, फर्ज अदा कर, तेरा हज हो गया। वहां जाके नफल पढ़ तो उमरा हो गया, और अगर फर्ज पढ़े तो सुभान अल्लाह। मेरे नबी पाक ने हज आम कर दिया है, सारे गरीब करें, मिस्कीन करें, लाचार करें, कमजोर करें, ज़ईफ करें, अपने घर में, अपने मोहल्ले में, अपनी मस्जिद में कर ले, एक बार नहीं कई बार कर ले, इसलिए कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मेरे नबी रहमत हैं, हर एक को हाजी बना दिया, हर एक को हज का सवाब दे दिया, हर एक को आम कर दिया। पर मैं घर से वजू कर, सही घर से कर, क्योंकि हाजी जब एहराम बांधता है तो वजू करके बांधता है, और एहराम वहां मस्जिद हराम में जाके नहीं बांधता। कहां बांधता है? मिकात से बाहर, हुदूद हरम से बाहर, मिकात से बाहर बांधेगा, एयरपोर्ट पे बांधेगा, या जब जहाज उड़ने लगे और हमारी जो मिकात है वो आएगी, वहां से वो एहराम बांधेगा। फरमाया वजू घर से कर, समझ एहराम हो गया, और मस्जिद में जाके दो रकत नफल पढ़, तेरा उमरा हो गया। और मेरे रसूल पाक ने फरमाया जब जमात के साथ नमाज पढ़ी तो तेरा हज हो गया। तो ये वाला हज करे ना, पांचों नमाजें पढ़े तो कितने हज हो गए जी? वहां तो साल में एक होता है, और तू दर्द के साथ, सुकून के साथ, तड़प के साथ अल्लाह के घर की पांच बार दिन में हाजिरी दे, अल्लाह पांच हज का सवाब अता फरमाएगा। अब आगे बढ़िए, आगे चलिए, मैं आपको छठा हज बताता हूँ मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी। ये बात अल्लाह जानता है, मैं नियत का वजू करके कह रहा हूँ, इसमें एक जर्रा बराबर भी मेरा कोई किसी किस्म की नियत में कजी नहीं। मैं पहले आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ, बहकी की रवायत, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रदी अल्लाह ताला अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह मुझे कोई काम बताएं, काम छोटा हो अजर ज़्यादा हो, काम छोटा हो अजर। मैंने पहले अर्ज़ किया कि ऐसी हदीसें बयान भी करनी पड़ती हैं, और कर भी दें तो शक भी होता है सुनने वाले को कि न जाने क्यों बात कर रहे हैं। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद कहते हैं, मैंने कहा या रसूलल्लाह काम थोड़ा हो अमल ज़्यादा हो? फरमाया किसी आलिम की खिदमत किया कर, किसी आलिम की खिदमत किया कर। या रसूलल्लाह क्या खिदमत? फरमाया खाना खिलाया कर, कपड़ा दिया कर, जो उसकी ज़रूरत हो पूरी किया कर। हुजूर क्या मिलेगा? फरमाया एक बार खिदमत करने से अल्लाह तुझे 70 हजों का सवाब अता फरमाएगा। कितने हजों का? बोले क्या करने से? मैंने शुरू में अर्ज कर दिया कि अल्लाह मेरा जानता है, मैं आपकी आपके पास नहीं रब करीम की बारगाह में आज हूँ, इसमें मेरी जाती किसी किस्म की कोई ख्वाहिश शामिल नहीं, मुझ पर बड़ा फजल है मेरे रब का, और मैं अपने रब करीम से बड़ा राजी हूँ हर लिहाज। लेकिन मेरी बात याद रखें, नात खां पे जब आप नोट फेंकते हैं तो यूं करके फेंकते हैं, वो पंखे को लगते हैं, और यूं करके फेंकना आसान और यूं करके देना ये मुश्किल काम है। यूं करके नोट फेंकने हैं नात खां पे और कारी पे, और नात खां वो जो ताज़ा ब्यूटी पार्लर से निकल के आया, जो जितनी भी नमाजें पढ़ता है घर पढ़ता है, किसी के सामने कोई नमाज नहीं, बड़ा वो सियाणा है, घर पढ़ता है, और तबाही कर दी है मसलक की तबाही। आप यकीन करें हमारे बच्चे दरस निज़ामी नहीं पढ़ते, कहते हैं मौलवी जी क्या मिलता है, 8 साल दरस निज़ामी पढ़ो और उसके बाद 10,000 तनख्वाह और 10,000 आदमी की बातें, ये मिलता है? किसी गवैये के पास बैठ के सुर सीधी करो, रोज 15-20 हज़ार रुपया घर आता है। इसलिए कि हमारे लोग उलमा को देने को तैयार, उलमा की तो सारी जिंदगी किताबें नहीं पूरी होती। मेरे रसूल पाक ने फरमाया तू आलिम दीन की खिदमत कर, अल्लाह 70 हजों का सवाब अता फरमाएगा। कितना सवाब देगा? और मैं आपको हदीस दिखाऊंगा रूहुल बयान से, फरमाया जिसने आलिम की ताबेदारी की समझे मैंने अपने नबी की ताबेदारी की है। आलिम की, जिस शख्स ने आलिम को सहारा दिया, बूढ़े आलिम का बाजू पकड़ लिया, मेरे नबी ने फरमाया समझ मेरा बाजू पकड़ लिया, और फरमाया जब तूने मुत्तकी आलिम दीन के पीछे नमाज पढ़ी समझ ले मैंने मोहम्मद अरबी के पीछे नमाज पढ़ी है। और मेरे रसूल पाक ने फरमाया नज़रु इला वजहे आलिम फनज़री फनज़री फनज़री, फरमाया मुत्तकी आलिम का चेहरा देखता रहे देखता रहे, समझ मैं मोहम्मद अरबी का चेहरा देख रहा हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये रंग दी, इसलिए मैं उलमा को कहता हूं दुनिया मिले ना मिले, शान तो मिली के नहीं, मकाम मिला के नहीं, ये मेरे हबीब ने इज्जत अता फरमाई है जो कुछ छीन सकता नहीं। एक बुजुर्ग थे हमारे, उनसे किसी ने कहा मिंबरी का इलेक्शन लड़े, लगे मैंने छोटी मोटी मिंबरी क्या करनी है, मुझे मुस्तफा ने मिंबर अता फरमाया हुआ, मुझे मेरे नबी ने, और बाकी तो को 5 साल का मिंबर को 6 साल का मिंबर,
मुझे दीन का इलम अता फरमाया, मेरा हर जुमे मिंबर होता है और ता जिंदगी मिंबर है इंशाअल्लाह ताला। तो ये अल्लाह का फजल है, उलमा की खिदमत कितने अजों का सवाब है ना करे अजय बोलो तो सही, कितने खिदमत कितना सवाब है बोले सारे, एक दफा खिदमत करें तो, दो दफा करें तो, तीन दफा करें तो जी। जो हर वक्त ही गाड़ी चलाता रहे, हर वक्त ही नौकरी करता रहे, हर वक्त ही पास बैठा रहे, हर वक्त ही प्यार करता रहे, वो अपने अजों का हिसाब खुद ही लगाता रहे, इसलिए कि कैलकुलेटर में इतना हिसाब, ये फजल है अल्लाह। अब आगे बढ़िए मेरे हबीबे करीम, लो उन्हें दो भी सस्ता आज दसन लगा जे करोगे इंशाल्लाह। अब पिछला तुसी बाकी वाला माँ नल करे जे अल्लाह माफ करे। अब ये जो मैं कह रहा हूँ ना, ये घर में करना है आपने, आज करेंगे इंशाल्लाह, बोले तो सही इंशाल्लाह। ते आखो सारे आखो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये हदीस सियासिता की है, पी डी हदीस है, फरमाया जिसने खुश हो के माँ बाप का चेहरा देखा, कबूल आज का सवाब। कौन से वाले आज का सवाब, चेहरा किधर देखना है, देखना केंजे खुश हो के। हजरत साद बिन उबादा, ये लफ्ज़ जो है ये इमाम बहकी, हजरत साद बिन उबादा खड़े हो गए, हुजूर जो तीन दफ़ा देखे, फरमाया तीन आज का सवाब। माँ बाप का चेहरा कितनी दफ़ा देखे, कितने आज का सवाब। जे लाखे बाजी खलो जो ना, मैं आज थोड़ा रह गया, उन्हें तो आज लेट कर लिया जी। अब्बा जी ने टेलीफोन किया तो वह आंदा मैं बर्गर खान चला यारा नाल, आज लेट हो गया कि नहीं, ये दुरुस्त, आज को देर नहीं होनी चाहिए, फटाफट होना चाहिए। शुरू में कह चुका हूँ, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साथ भी नुबादे ने कहा, हुजूर तीन दफ़ा देखे तो फरमाया तीन आज का सवाब। और ये नसीबों वाले हो जिनके पास काबा मौजूद है, कई दफ़ा काबा ही नहीं रहता, मेरे जैसे ऐदे भी बद नसीब है, काबा ही नहीं रहता, वो तरसते फिरते हैं कि मौला मेरे पास भी काबा होता, मैं कई दफ़े हज करता। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू दरदा खड़े हो गए, अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसने दस बार देखा तो मेरे नबी ने फरमाया दस हज का सवाब। हजरत अबू रहरा कहने लगे हुजूर जिसे काम ही कोई ना हो, माँ थी ना उनके पास और कोई काम नहीं करते थे, सारा दिन माँ की नौकरी, या रसूलल्लाह काम ही कोई ना हो और सौ बार चेहरा देखे तो मेरे नबी ने फरमाया मेरे रब की रहमत में कमी कोई नहीं, तो एक दिन में सौ बार खुश हो के देख अल्लाह तुझे सौ आज का सवाब अता करेगा। बुल्ले शाह आसमानी उड़ दिया फड़ में आज जड़ा घर बैठा है इनू फड़े, ऐसे ना कहा कर कि आज तो सिर्फ अमीरों का है, तू करने वाला बन हज बड़े, करने वाला बन हज बड़े। मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माँ बाप का चेहरा, और मुसनद अहमद की रवायत फरमाया रात जब तू घर आए ना तो माँ बाप की चारपाई पे बैठा कर दो तीन मीठे मीठे जुम मीठी मीठी बातें किया कर, हाल पूछा कर, कोई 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 दिल लगी वाली बात किया कर, चारपाई पे बैठा कर। मेरे रसूल फरमाते हैं घर तू उन्हें राजी करने में कामयाब हो गया और तेरी मीठी बातों से वो खुश हो गए, माँ बाप दिल राजी हो गया। फरमाया एक नहीं अल्लाह दो हज और दो उम्रे का सवाब अता फरमाया। हजरत सैयदना अबू हुरैरा से रवायत मेरे हबीब ने फरमाया जिसने मेरी उम्मती की मुश्किल दूर कर दी, क्या किया, कोई मुश्किल सिर्फ पैसे की मुश्किल नहीं, रास्ता ही बता दिया, को रास्ता ही समझा दिया, किसी अंधे को सड़क ही पार करा दी, किसी बूढ़े को बाजार से दवाई ला, कोई मुश्किल मेरे उम्मती की उसने अगर पूरी कर दी अल्लाह उसे कबूल आज का सवाब देगा। किस हज का, हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं मैं हज करने जा रहा था, मैं हज करने, याद रखें दो हज ऐसे हैं जिनका पैसा कहीं और इस्तेमाल नहीं हो सकता, एक फ़र्ज हज, एक कोई बंदा किसी को पैसे दे दे मेरी तरह के जनाब हजरत ये पैसे आपने हज करना है, वो किसी और जगह इस्तेमाल हज ही करना पड़ेगा, और एक फ़र्ज हज के पैसे, नफल हज अगर वो करना चाहता है तो उसके दाएँ बाएँ गरीब लोग हों तो पहले उनका ख्याल करें, नफल हज के बारे में ये हुक्म है। लेकिन अगर नफल हज भी कोई शख्स करा रहा हो तो फिर वो पैसा वहाँ इस्तेमाल, जिस काम के लिए दे रहा है, बल्कि लिखा है बुजुर्गों ने नोट भी ना बदले, उसी काम को वो इस्तेमाल करे। खैर तो अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं फ़र्ज हज कर लिया, नफल करने जा रहा था, 300 दिनार पास थे, मैं पहुँच गया कूफे तक, वहाँ से जा कर के कुछ सामान खरीदना था, आराम खरीदना था, ज़रूरत की चीज़ें, दोस्त भी साथ थे,
कहते हैं यार मेरे जल्दी थक गए, खरीदारी करके वो चले गए, मैं शाम तक रुका। बड़ा थक गया तो सोचा इतनी लंबी चौड़ी खरीदारी किया तो झील थी पास, मैंने कहा वहाँ जाके ज़रा ठंडी हवा लेता हूँ। कहते मैं उस तरफ गया, रात का अंधेरा था, मरी हुई भैंस पड़ी थी, ये कुछ 700-800 साल पहले की बात अर्ज कर। कहते मरी हुई भैंस पड़ी थी, एक औरत काले बुरके में नकाब पोश आई और उस बीबी ने मरी हुई भैंस का खंजर से गोश्त काटा, थैले में डाला और दौड़ी। कहते मेरे जेहन के अंदर ख्याल आया कि बीबी कोई होटल चलाती है और मुर्दा जानवर का गोश्त लोगों को खिलाती है, वैसे तो जसूसी मना है, इस नीयत से कि मुसलमानों को बचाऊं उसके पीछे हो लिया। कहते वो गलियां गुजरती गुजरती कूफे की तंग गली में गई, एक बड़ा सा दरवाज़ा लकड़ी का, बड़ा फाटक जो पुराने शहरों में होते। कहते उस बड़े फाटक पर उसने जोर जोर से दस्तक दी दोनों हाथों से, दरवाज़ा खुला। वो औरत अंदर दाखिल हुई तो 3-4 बच्चियां झट से उसके गिर्द इकट्ठी हो गई। अम्मा कुछ लाई हो? तो रोने लगी, कहने लगी मैं कुछ नहीं ला सकी। कहते कहने लगी ये मुर्दा जानवर का गोश्त है और हुजूर ने फरमाया जब मरने लगो तो मुर्दार खा के भी जान बचा लो। अब मैं देखती हूँ तुमसे खड़ा नहीं हुआ जाता, ना खाओगी तो गिर पड़ोगी, ये मुर्दा ही है पका लो। कहते अगले लफ्ज उस औरत ने कहे तो मैं बाहर खड़ा चीखने लगा। वो कहने लगी हम सैयदजादियाँ हैं, सदका जक़ात खा नहीं सकती, पर सब रोगों का रोग मुहम्मद जिसका नाम गरीबी, कंड वला के लंघ जाते सब दोस्त यार करीबी, सैयद है सदका जक़ात ये मुर्दार खा के गुजारा करो। कहते फिर उस औरत ने चारों बेटियों को सीने से लगाया, कहने लगी तुम्हारा बाप जिंदा होता तो ये दिन ना सैयद भी और यतीम भी और मिस्कीन भी। फिर वो रोई, हज़रत अब्दुल्ला मुबारक कहते ज़ोर ज़ोर से दरवाजे पर दस्तक दी, बीबी बाहर आई, कौन है? तो मैंने कहा मैं अब्दुल्ला बिन मुबारक हूँ, मुहद्दस हूँ, ज़माना मुझे जानता है, मेरे शागिर्दों की लिस्ट बड़ी लंबी है। कहने लगी अच्छा तू? कहने लगा ये 300 दिनार है, तू मेहरबानी करे तो रख ले, चले अपना काम करें, हम जाने हमारा। कहते मैंने ज़मीन पे घुटने टेक के ना तो सैयदजादी के आगे हाथ बांध दिए। मैंने कहा मैं नौकर हूँ, तुम औलाद हो, मैं खादम हूँ, तुम नस्ल हो, मेहरबानी करो, मेहरबानी मेरे ऊपर मेहरबानी, पैसे रख लो। कहते मैंने वो पैसे दिए, मैं वापस लौटा। यार कहने लगे चल, मैंने कहा नहीं मैंने नहीं आज करना। कहने लगे कोई नया प्लाट लेने का प्रोग्राम बन गया, कोई नई इन्वेस्टमेंट, लोग ताने देते हैं ना, पर जे कर यार दे नाम दा मिले मेरा उन चोली पा लीए पुंजे सुटीए ना, जे कर यार दे नाम दी मिले सूली झूठा झूठ लीए पिछाटिए ना। कहते मैंने कहा यार जैसे तुम्हारी मर्जी समझ लो, ये मेरा राज है, मैं बताता नहीं। फरमाते हैं लोग हज करने चले गए, मैं वतन आ गया। 6 माह के बाद काफले लौटे, जाग के सुनना ज़रा बात, मेरे नबी ने फरमाया तू मेरे उम्मती की परेशानी दूर कर, अल्लाह कामिल हज का सवाब देगा। फरमाया मेरे हबीब अलैहिस्सलाम की उम्मती हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक, फरमाते मैं आया हज करके, हाजी आए तो मैं बड़ी हसरत के साथ, मैं घर में रोता था, सोचता था आज वो मीना में होंगे, आज वो मुजदलफा अरफात में होंगे, आज वो लोग जमरात की रमी कर रहे होंगे, मैं तड़प के सोचता था आज दर रसूल की हाजिरी दे रहे होंगे। कहते मैं रोता था, जब हाजी लौटे 6 माह के बाद तो हाजिरी देने गया, मिलने गया, पहला दरवाज़ा खोला हाजी साहब ने, मैंने कहा मुबारक हो। कहते मैंने मुबारक दी, जरा सुनिएगा। कहते वो हाजी मुझे डांटने लगे, कहने लगे छोड़ यार, इतना बड़ा आदमी हो के तू गलत बात करता है। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे तूने हमें कहा कि जाना नहीं और फिर हम मीना में आवाजें देते रहे, तू बात ही नहीं सुनता था, हम आवाजें देते रहे, इन्नल्लाह आला कुल्ले शैइन कदीर, आवाजें देते थे, सुनता नहीं था। कहते मैं हैरान हूं, मैं यार मैं तो गया नहीं। कहने लगे हम 11 हाजी झूठ बोलते हैं, तो अकेला सच बोलता है, सबने देखा है। कहते मैं पलट आया, चौथे दिन फिर एक हाजी को मिलने गया, मुबारक दी। कहने लगा छोड़ किस बात की मुबारक, मैदान अरफात में तो तूने बात भी नहीं सुनी और यहाँ मुबारक है? कहते हैं अरफात में और मैं तो नहीं। कहने लगे चुप कर,
गलत बात भी करता है इतना बड़ा मुहद्दिस होके। कहते हैं जब आखिरी काफले आए, आखिरी दिन तो 8-10 काफले इकट्ठे आए, शाम तक 7 काफिलों से मिला। हर एक मुझे कहने लगा बंदे के पास घोड़ा नया आ जाए, सवारी बड़ी आ जाए तो यारों से तो मिलना चाहिए ना, तू आवाज ही नहीं सुनता था। फरमाते हैं मैं थक गया कि इलाही माजरा क्या है, मैं तो यहाँ इस शहर की गलियों में फिरता रहा और ये सारे हाजी क्या क्या रहे हैं। फरमाते हैं रात को हजरत रबी बिन असलम, वो बहुत बड़े बुजुर्ग मुहद्दिस थे, वो भी हज करने गए, दरवाजे पे दस्तक दी, बाहर आए तो झगड़ने लगे, कहने लगे तूने मुझे किस मुश्किल में डाल दिया है। मैंने कहा हुजूर क्या हुआ, किस मुश्किल में, मैं तो मिल, कहने लगे छोड़ यार, आलिम था तो मैं तेरी इज्जत करता था, तूने ये क्या किया। मैंने कहा क्या हुआ, कहने लगे याद नहीं जब तू रोजा रसूल के सामने मिला था, जब नबी पाक के मुवाजे के सामने, तो पैसों वाली थैली मुझे पकड़ा गया, पकड़ अपने पैसे, मैं तो संभालते संभालते थक गया हूँ। कहते हैं यूं सीने से पैसे लगाए, घर आया, इशा पड़ी तो सो गया। मैंने कहा या अल्लाह उकदा खोल दे। रात गहरी हुई, मेरे घर की दीवारें चमकने लगी, नूर फैलने लगा, खुशबू ही खुशबू पूरे शहर को मुअत्तर करने लगी। कहते हैं मैंने आंख झपकी तो सामने अल्लाह के रसूल तशरीफ फरमा, सामने महबूब तशरीफ फरमा है, ख्वाब मेरे विच आया माही, मैं उदे गल विच पा लिया बावां, ते डर दी मारी अख भी न खोला किते फेर विछड़ ना जावा। फरमाते मैं महबूब पाक की जियारत की तो नबी पाक अलैहिस्सलाम का दीदार करके फूट फूट के रोया। अब मेरा दिल था हुजूर बोले कोई बात करें, महबूब बोले लब खोले, फरमाया क्या। हुजूर ने फरमाया मैं तुझे कितने और गवाह भेजूं कि तेरा हज हो गया है, मैं कितने गवाह भेजूं कि हज तेरा, बेपरवाही वेख सज्जन दी जिथे किसे दी पेश ना जावे, उन्हें ताजा वाले दर दर रोले, मंगते हैं तख्त बिठावे, आजम किसे नु कारा मिल दई, किसे नु कारा, किसे नु कारा मिल दई, कोई काबिल खाली आवे। फरमाया कितने गवाह भेजूं के हज हो गया। मेरे भीम ने फरमाया उठ के थैली खोल के गिन ले, तूने 300 दिनार दिए थे, मैंने 600 करके वापस किए। फरमाया किन, हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक ने 60 हज फरमाए, उसके बाद कितने हज किए, एक फर्ज किया हुआ था 61 हो गए। फरमाते मैं बार बार गया और जब बुलाया सरकार ने खुद ही इंतजाम हो गए। फरमाते बार बार मेरे अभीम ने फरमाया तू आ चाहे ना आ, रब ने तेरे नाम का फरिश्ता बना दिया है जो कयामत तक तेरी तरफ से हज करता रहेगा, कयामत तक तेरी तरफ से मिना, मुजदलफा, अरफात, जबले रहमत पे आता रहेगा, मेरी बारगाह में दुरूद पढ़ता रहेगा, हज फरिश्ता करेगा, सवाब अल्लाह तेरे नाम अमाल में लिखेगा। मेरे दोस्तों मेरे नबी ने फरमाया मेरे उम्मती की एक परेशानी दूर कर, अल्लाह कबूल हज का सवाब अता फरमाएगा। गरीबों का हज है कि नहीं बोले, इशराक चाश्त पढ़ हज है, दो लोगों की सुलह करा हज है, उलमा की नौकरी कर एक एक दफा 70-70 हज तुझे मिलेंगे। और मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सौखा हज है, सामने अब्बा जी हैं, सामने अम्मा जी हैं, बार बार प्यार से देख, बार बार हज कर, बार बार प्यार से देख और किसी गरीब की मदद कर दे, सड़क पार करा दे, मेडिकल स्टोर से दवाई ला दे, किसी की नौकरी कर दे, बच्चा घर में नहीं अब्बा जी बीमार हो गए, जा भाग के तू चचा को छोड़ा डॉक्टर तक, तू नेकी कर, अल्लाह तुझे पूरे हज का सवाब अता फरमाएगा। हज बड़े हैं, करने की तैयारी करो, हज का बड़ा मौका हमें मुयसर आता है, बस प्रोग्राम बनाऊं। सही मुस्लिम की हदीस, किताब का नाम क्या है, और बड़ी मजबूत हदीस, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुछ लोगों को अल्लाह कयामत में खड़ा करेगा और खड़ा करके फरमाएगा चलो जन्नत में जाओ। अर्ज करेंगे मौला हम तो पापी गुनागार, पता सारा सरदार नू कीतियां दा, हम तो बड़े गुनागार, किस वजह से जन्नत। फरमाया तुम्हारे आज की बरकत से, तुमने आज किया था ना उस बरकत से जन्नत। तो बंदे अर्ज करेंगे मौला हम तो माड़े थे, गरीब थे, गए ही नहीं, हज किया ही नहीं, तो तू हज की वजह से माफ कर रहा है। तो रब करीम फरमाएगा जब हाजी जाते थे दिल तड़पता था ना, जब हाजी जाते थे आंखें बरसती थी, जब हाजियों के काफले निकलते थे उस वक्त तुम्हारे दिल में ख्वाहिश पैदा होती थी। फरमाया तुम तड़पा करते थे, मैंने तड़प पर ही तुम्हें हज का सवाब दिया, और खाली सवाब नहीं दिया, उस हज की बरकत से आज जन्नत भी अता फरमा रहा हूँ। मेरे दोस्त प्रोग्राम बना, तड़प पैदा कर, नीयत पैदा कर,
ये ना कहा कर के हज तो सिर्फ अमीरों का है, गरीब कैसे करे, हज बड़े हैं, करने की तैयारी कर, तू प्रोग्राम बना, मेरा रब तुझे गांव गांव पे, नगर नगर पे, गली गली हज का सवाब देगा। अपनी हस्ती से हो गए बेजार, आप ही बन गए जवालिया। Yeah.